আমি পুলিশ আমাকে দুশো জনের পারমিশন দিয়েছি আমরা শুধু দুশো জনের নিয়ে চলছি তারপরে আর গিনতি করা যাবে না দেখো ভাই ওটা কত লক্ষ্য আছে হাজার আছে আমি গিনতি করে পাবো না হ্যাঁ আমরা প্রত্যেক বছর এটা করি আছে কোনো নতুন করছি না আমরা রাম পঞ্চমুখী বালাজি হনুমান মন্দির থেকে আমরা বেরোই ওনার আশীর্বাদ নিয়ে কেন উনি হচ্ছে রাম ভগবানের অনন্য অন্য ভক্ত আর দেখুন এটা তো ঠাকুরের আশীর্বাদ পুরো কলকাতায় একমাত্র রাম মন্দির কিন্তু আমার এলাকাতে তো আমরা আর রাম মন্দির নিয়ে অনেক একশো বছর পুরনো আমার মনে হচ্ছে রাম মন্দির এই আমার আগে অনেক লোক বের করতো এর মধ্যে কোনো পলিটিক্স নেই বিজেপি কংগ্রেস সিপিএম যারা খুশি এখানে এসে র্যালির হিসা হতে পারে আপনি দেখতে পারেন কোনো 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 পলিটিক্যাল ব্যানার নেই আমরা যারা রাম ভক্ত আছে যারা রাম ভক্ত আছে ওটাই আমরা রামযাত্রা শোভাযাত্রা করবো পিসফুলি আর রাম মন্দির যাবো রাম ভগবান কোনোদিন ঝামেলা করতে বলেনি আর ওনার কোনো এরকম আদেশ ছিল না যারা রাম ভক্ত আছে ওরা শান্তিপূর্বক যাত্রা করছে র্যালি করছে রামনবমী অবজার্ভ করছে বাংলা সেলিব্রেট করছে হ্যাঁ যারা ঝামেলা করতে চেয়েছে কেন ওরা বুঝে গেছে স্পেশালি লাস্ট ইয়ারের ইলেকশনের পরে কি এখানে আর কিছু চলছে না তাহলে ওরা একটা ধর্ম কার্ড ওটা পুরনো কার্ড দিয়ে চলছে ঝামেলা করো এটা হবে ওটা হবে কিন্তু আমি আপনাকে শেয়ার করছি এই অঞ্চলে जतोग रैली लोग देखें लड़ाई कर लेनीति मैदान राजनीति देखे नाबो किन्तु राम करा तो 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 प्रयोजन नहीं दीदी सही बोल रही है धर्म अपना अपना सबका है लेकिन उससे हम लोग सब लोग मिलके बनाते हैं हम लोग इफ्तार पार्टी किए थे मुस्लिम भाइयों के लिए सभी दोस्त बहुत हर्ष उल्लास से आए थे और आज हम लोग श्री राम का राम शोभा यात्रा जो निकाले हैं 45 नंबर वार्ड से तो इसमें आप देखिए मेरे शोभा यात्रा में आधे हिंदू आधे मुस्लिम दोनों थे तो ये हम लोग जो ममता बनर्जी ने कही थी बात को हम सच करके दिखा रहे हैं यहाँ पे कि धर्म सबका है उत्सव सब, सब मिलके मनाते हैं और हम चाहते हैं कि हम लोग बंगाल में इसी तरह मिलजुल कर रहे आज ये शोभा यात्रा हमारे पैंतालीस वार्ड से यहाँ राजा कटानुमान मंदिर तक आई है यहाँ से हम लोग हमारे जो हिंदी प्रकोष्ठ के पश्चिम बंगाल के अध्यक्ष हैं विवेक गुप्ता जी जो जोड़ा साहू के विधायक हैं उनके साथ हम लोग सम्मिलित हुए हैं यहाँ पर आके और यहाँ से सावरा सेठ मंदिर होके एम जी रोड होके यात्रा राम मंदिर तक जाएगी वहां पे जाके समाप्त होगी और सभी भक्त बहुत खुश है देख रहे हैं पूरी पुर, भीड़ है पूरा भगवा में ये राजा कटरा का इलाका हो गया है देखिए लाखों भक्त क्यों करोड़ों भक्त आज जाएंगे अपने अपने स्थान से निकलेंगे झंडा लेकर के भगवान की महिमा गुणगान करते हुए पुलिस प्रोटेक्शन भी है पुलिस तत्पर है हर जगह देखिए हर इलाके में पुलिस अपना काम कर रही है लाखों भगत जाए चाहे करोड़ों भगत जाए किसी को कोई दिक्कत नहीं हो रही है रास्ता पूरा खाली करवाया गया है और जहाँ कुछ घटना होने की आशंका है वहाँ पुलिस पुलिस बल पूरा तैनात है किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी कितने भी लोग आए कितने भी लोग जाए कुछ मुठ्ठी भर लोग हैं जो धर्म के नाम पे झगड़ा लड़ाई करवाने का काम करते हैं बाकी आम जनता में ऐसा कुछ भी नहीं है लोग आपस में मिल रहते हैं कुछ लोग ऐसे हैं जो राम के नाम पे दारू पी के गलत बात बोलना किसी को भड़काना ऐसा नहीं करना चाहिए तो जो लोग इस तरह का करते हैं वहीं झगड़ा लड़ाई होता है एक हाथ से ताली बजता नहीं है आप किसी को उकसाएंगे चाहे वो हिंदू हो मुस्लिम हो मैं सबको ही बोलूंगा कि दोनों तरफ गलत लोग हैं जो भड़काता है वो गलत है किसी के भड़काने से लोग भड़कता है दो आदमी गलती करता है उसका सजा दो आदमी को मिलता है तो ऐसा नहीं करना चाहिए कोई भी अगर ऐसा करता है तो वो गलत करता है हमारी शोभा यात्रा देखिए हिंदू मुस्लिम हम लोग साथ में हैं निकाले हैं कहीं कोई इश्यू नहीं है सब मिल जुलकर वो भी जय आराम बोल रहे हैं हम भी जय आराम बोल रहे हैं इफ्तार पार्टी हम करवाते हैं हम होली मिलन समारोह कराते हैं हम रामनवमी का शोभा यात्रा करवाते हैं कहीं कोई उसी ने सब हिंदू मुस्लिम भाई सब लोग मिलकर एक साथ रहते हैं यहाँ बंगाल में ऐसा कुछ भी नहीं है बाहर से लोग आके भड़काते हैं मेरा नाम विकास शर्मा मैं वार्ड पैंतालीस तृणमूल कांग्रेस हिंदी प्रकोष्ठ का अध्यक्ष আজকে আমাদের শ্রী রামপদ বড় দিন আমাদের হিন্দু নবী আমরা থেকে এখানে মিছিল বার করছি শর্মা কৃষ্ণা দেবে রাহুল আনন্দ মন্টপ অনেক জেলেগুলো এবারে আমরা মিছিল অনেকবার বলেছি আপনি দূর থেকে বাঙালকে দেখুন না যারা বলে আসুন বাঙালি এখানে কত মুসলিম বন্ধুরা আমার আজকে নম নিতে শেষে আমাদের মিছিলটা আপনি ভাবতে পারবেন না আপনি যদি মুখ থেকে চালু করেন আপনি হয়তো মিডিয়া পারসন করছিলেন এটাই আমাদের বাঙালির কালচার এটাই আমার চাল আপনি দেখছেন মানে মানুষ গুনতে গেলে তো ধরুন তো আজকে সাত থেকে আট মানুষ সামনে দেখে যাচ্ছে এবার আগে দেখলে বলতে পারবো কত আপনি ক্যামেরা গুলো দেখতে পারেন